पहले दोस्तों आप ये देखिए। दोस्तों ये हमने क्या बनाया, चलिए बता। बहुत ही ये चीज गाइस, इसका नाम है मिनी पटास। शुरू में मेरी मम्मी ने भी मुझे बनाने से रोका, फिर भी मैं हार नहीं माना, हालांकि मुझे मम्मी ने मारा भी। इसको हमने बनाने में बहुत मुश्किलों का सामना किया, फिर भी हमने हार नहीं माना, हमने ये बना के दिखाया। अगर आपको भी ये बनाना सीखना है कमेंट कीजिए ट्यूटोरियल, हम इसका ट्यूटोरियल अभी वीडियो में लेंगे।